हेलो फ्रेंड्स, आज के इस प्रेगनेंसी वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्भावस्था में सर्दी जुकाम हो तो गर्भवती महिला क्या करे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान माँ को हर बात का खास ख्याल रखना पड़ता है। यह ऐसी अवस्था होती है जिसमें हर महिला में परिवर्तन होता है। ऐसे समय में किसी भी बीमारी से जुड़ी बातों के लिए खुद को तैयार रखना पड़ता है। गर्भावस्था में गर्भवती महिला को खांसी होना आम बात है और अगर इसका समय पर उपचार नहीं किया जाए तो यह संक्रमण की तरह फैल जाता है और इसकी वजह से पेट में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचता है। हालांकि प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस समय महिलाओं के शरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं और इसी वजह से इम्यूनिटी सिस्टम में भी बदलाव होते हैं। यह बदलाव कोई न कोई परेशानी का कारण बनता है। इस अवस्था में जितना हो सके घरेलू उपायों से ही खांसी का इलाज करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गर्भावस्था में खांसी के उपचार के बारे में। तो फ्रेंड्स, पहला है शहद और नींबू का सेवन। खांसी के दौरान गले में न केवल खराश होती है बल्कि इससे सूजन की समस्या भी उत्पन्न हो जाती है। ऐसे में इन समस्या से राहत पाने के लिए आप गर्म पानी में शहद और नींबू डालकर पिए। इससे आपको तुरंत राहत मिलेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अगला उपाय। अगला उपाय है गर्म पानी का सेवन करें। जुकाम के दौरान आप कोशिश करें कि गुनगुने पानी का ही सेवन करें क्योंकि यह संक्रमण को रोकने का काम करता है और साथ ही गले की खराश और सूजन से भी राहत प्रदान करता है। अगला उपाय है फल और हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करें। खांसी से निपटने के लिए आप आहार में हरी पत्तेदार सब्जियों और मौसमी फलों को जरूर शामिल करें क्योंकि इसके सेवन से आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ावा मिलता है और साथ ही इसमें विटामिन और फाइबर की मात्रा मौजूद होने का यह संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। तरल पदार्थ का सेवन और अच्छे से सोएं। यदि आपको खांसी या गले में खराश है तो गर्म तरल पदार्थ का प्रयोग करें। इसके अलावा नमक के पानी के गरारे भी आपके लिए उपयुक्त होते हैं। अच्छी तरह सोने की कोशिश करें ताकि प्रतिरोधक क्षमता के निर्माण में मदद मिल सके। अगला उपाय फ्रेंड्स, भाप लेना। सर्दी जुकाम का सबसे अच्छा उपाय है भाप लेना। पैन में गर्म पानी ले और कुछ दूरी पर अपना मुंह रखकर कपड़े से ढक ले। इससे बंद नाक खुल जाएगी और आपके सिर दर्द से आराम मिलेगा। दिन में 2 से 3 बार भाप जरूर ले। अगला फ्रेंड्स, यूकेलिप्टस तेल। सर्दी जुकाम से नाक बंद हो जाती है जिससे घुटन सी महसूस होती है। सोने से पहले अपने तकिए पर यूकेलिप्टस तेल की बूंदें छिड़क ले और इसे सूंघते रहें। इस तेल को सूंघने से नींद भी अच्छी आती है और आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। तो फ्रेंड्स, आप जान गए होंगे कि सर्दी जुकाम हो तो गर्भवती महिला को क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। थैंक यू।